गाड़ी को लिफ्ट अप करने के बाद ड्राइव शाफ्ट ओपन करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। इसकी दोनों की दोनों ड्राइव शाफ्ट हम इसमें से खोल के गाड़ी से बाहर निकाल लेंगे ताकि इनके जो सीवी जॉइंट्स हैं उनको रिप्लेसमेंट वाला काम हम स्टार्ट कर लें। तो गाड़ी को सबसे पहले टेस्ट ड्राइव करके मैंने आवाज़ सुना दी है। फ़िलहाल के टाइम पे तो आवाज़ नहीं थी, लेकिन कस्टमर कह रहे हैं कि इनमें से अच्छी खासी आवाज़ आती है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक मेरा होने वाला जी होंडा सिविक 2021 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं, गाड़ी मेरे पास सही है, कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम के लिए कस्टमर कह रहे हैं कि मेरी गाड़ी का जो सीवी जॉइंट है मुझे लग रहा है कि उनके अंदर किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम है। कहते हैं कि मैं गाड़ी को जब कभी भी लेफ्ट या राइट टर्न करता हूं तो अजीब सी टक टक की आवाज़ आती है। तो मैंने पहले भी एक दफ़ा गाड़ी को चेक करवाया था, उन्होंने बताया था कि आपकी गाड़ी के जो सीवी जॉइंट्स हैं उनके अंदर प्रॉब्लम है। तो कभी कभार गाड़ी बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करती और कभी कभार जो है वो बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो गाड़ी हमारे पास आ चुकी है, इसको अच्छे से डायग्नोस करके कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के व्लॉग इससे जल्द आप तक पहुंचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर, गाड़ी को कम्प्लीटली डिटेल में चेक करके आपको डिटेल शेयर करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, तो फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक RS टर्बो 2021 मॉडल गाड़ी है और गाड़ी हमारे पास आई है सीवी जॉइंट की प्रॉब्लम के लिए। कस्टमर कह रहे हैं कि गाड़ी को फुल राइट या लेफ्ट टर्न करते हैं तो गाड़ी में से काफ़ी अजीब सी टक टक की आवाज़ आती है। तो गाड़ी हमारे पास आ चुकी है, अब इसको डायग्नोस करते हैं। सबसे पहले गाड़ी को राइट टर्न करके चेक करते हैं। फिलहाल के टाइम पे तो गाड़ी के अंदर कोई आवाज़ नहीं है। राइट टर्न के ऊपर कोई आवाज़ नहीं है। अब इसको लेफ्ट टर्न चेक करते हैं। लेफ्ट टर्न के ऊपर भी कोई आवाज़ नहीं है। रिवर्स के ऊपर भी कोई आवाज़ नहीं है। कस्टमर कह रहे हैं कि ये गाड़ी जो है, मैं इसको जब चलाता हूँ समटाइम ऐसे मैं राइट हल्का हल्का टर्न करता हूँ तो गाड़ी में से आवाज़ आ रही होती है। लेकिन अभी हमने चेक किया तो गाड़ी के अंदर कोई आवाज़ नहीं है, लेकिन कस्टमर कह रहे हैं कि आवाज़ इसके अंदर है। तो आप इसके जो सीवी जॉइंट हैं वो आप चेंज कर दें। अभी मैंने आवाज़ आपको सुना दी है, गाड़ी के अंदर किसी किस्म की आवाज़ तो नहीं है। कस्टमर कह रहे हैं कि इससे पहले मैंने एक दफ़ा गाड़ी चेक करवाई हुई है, तो गाड़ी को जैसे ही आप इस तरह ड्राइव करते हैं तो गाड़ी के अंदर आवाज़ आती है। मतलब ये आपने गाड़ी बिल्कुल सीधी खड़ी की है, सीधी खड़ी करने के बाद आपने गाड़ी को डी में डाला, हल्का हल्का सा राइट टर्न करेंगे ऐसे तो आवाज़ आएगी। अभी तो कोई आवाज़ नहीं है। गाड़ी हमने चेक कर ली है और अभी वापस चलते हैं वर्कशॉप जाके फिर कस्टमर को बताते हैं कि इसके सीवी जॉइंट अभी चेंज करें या ना करें, क्योंकि कस्टमर कह रहे हैं आवाज़ आ रही है। हमने चेक किया, फिलहाल के टाइम पे गाड़ी के अंदर कोई आवाज़ नहीं है। फाइनली गाड़ी को रोड टेस्ट करके हम वापस वर्कशॉप आ चुके हैं। जैसा कि गाड़ी को लेफ्ट और राइट टर्न करके हमने आपको दिखाया कि गाड़ी के अंदर फ़िलहाल के टाइम पे तो कोई आवाज़ नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है सिविक एक्स के अंदर कि इसके जो एक्सल हैं वो कभी कभार तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं, कभी बहुत लाइट आवाज़ करेंगे और कभी कभार जब आप उसको टेस्ट करेंगे तो सम टाइम इनमें से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। जैसा कि अब मैंने इसको गाड़ी को चला के दिखाया कि गाड़ी के अंदर किसी किस्म की कोई भी आवाज़ नहीं थी, लेकिन कस्टमर बता रहे हैं कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, सम टाइम बहुत कम आवाज़ आती है। इसीलिए मैंने सीवी जॉइंट्स जो हैं वो मार्केट से परचेज़ करके आपके पास लाया हूँ ताकि आप मेरी गाड़ी के अंदर इनको इंस्टॉल कर दें। तो इसके जो ड्राइव शाफ्ट हैं उसको ओपन करने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है। पुरानी वाली ड्राइव शाफ्ट जो है उनको कम्प्लीटली गाड़ी में से खोल के बाहर निकालते हैं और फिर इनके सीवी जॉइंट चेंज करने वाला काम स्टार्ट करते हैं। दोनों के दोनों जो नट थे ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद अभी इसका जो CVT ऑयल है उसको ड्रेन करेंगे ताकि इजीली इसकी जो ड्राइव शाफ्ट है उनको ट्रांसमिशन से हम बाहर निकालें। अगर इसी कंडीशन के अंदर हम इसकी जो ड्राइव शाफ्ट है वो निकालेंगे गेयर में से तो हमारा जो CVT ऑयल है वो ख़राब हो जाएगा, ज़ाया हो जाएगा। तो इसीलिए उसको हम सेव करेंगे ताकि हमें दोबारा किसी किस्म की प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। अब जो सीवी जॉइंट्स हैं अब वो तो कंपनी से नहीं मिलते। कंपनी रिकमेंड करती है आप कंप्लीट जो ड्राइव शाफ्ट हैं या एक्सल कह लें इनको या घोड़े कह लें, कंप्लीटली आप इसका चेंज करें, आपको इसकी किट्स नहीं मिलती हैं।
अब ये कस्टमर लोकल वर्कशॉप मतलब लोकल मार्केट से इसके जो सीवी जॉइंट्स हैं वो परचेज़ करके लाए हैं और उन्होंने बोला कि मैंने डीलरशिप से ही उनको फिट करवाना है, आप इनको फिट करवा दें। तो हमने इनको ओपन करने वाला काम स्टार्ट कर दिया है। तो ये वाले सीवी जॉइंट्स हमारे पास आ चुके हैं। अब ये कौन से हैं, किस तरह के हैं, चाइनीज़ हैं, थाई के हैं, जापान के हैं, कोई आइडिया नहीं है। लिखने को तो इसके ऊपर जापान लिखा हुआ है और मैंने आपको दिखा भी दिया है। और कौन सी कंपनी के सीवी जॉइंट हैं वो भी मैंने आपको दिखा दिया है, इनकी जो डिटेल वगैरह लिखी हुई है। अब ये वाले सीवी जॉइंट जो हैं ये कस्टमर मार्केट से खुद परचेज़ करके लाए हैं और उन्होंने बोला मेरी गाड़ी के अंदर आप इनको इंस्टॉल कर दें। आपको पता है कि इस तरह के जो लोकल पार्ट्स होते हैं इनकी हमें परचेजिंग बिल्कुल भी अलाउ नहीं होती है। हम कोई भी मार्केट से इस तरह का पार्ट परचेज़ नहीं कर सकते। हम होंडा का जेन्युइन पार्ट ही गाड़ी के अंदर लगाते हैं ताकि उनकी गारंटी भी हो और गाड़ी भी बिल्कुल A1 चले। लेकिन ये चीज़ें जो कस्टमर परचेज़ करके लाते हैं इनकी कंपनी कोई भी किसी किस्म की वारंटी नहीं देती है। चाहे इनको हम फिट करने के बाद हमारी फौरी से आवाज़ करना स्टार्ट हो जाए तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। किट के जो बॉक्स है हमने ओपन कर लिए हैं। बॉक्स के अंदर इसके जो क्लिप हैं वो 2 अदद क्लिप हैं इसके, बड़े और छोटे। एक अदद बूट है, ये इसकी ग्रीस की ट्यूब है जो कि इसके अंदर डलती है, जो कि स्पेशल ग्रीस होती है। और ये वाला छोटा इसका क्लिप है और इसके साथ साथ इसका नट है, इसका लॉक है और इसकी जो मेन किट है वो भी बॉक्स में से बाहर निकाल के मैं आपको दिखा देता हूँ। अब ये इसके सीवी जॉइंट होते हैं जो कि गाड़ी को लेफ़्ट और राइट टर्न करने पे आवाज़ करते हैं और यही वाले अलग से मिलते नहीं हैं, इसीलिए आपको कम्प्लीटली जो ड्राइव शाफ्ट हैं वो चेंज करनी पड़ती हैं। लेकिन ये वाली जो सीवी जॉइंट हैं वो कस्टमर ने हमें खुद ला के दी हैं कि मेरी गाड़ी के अंदर आप इनको इंस्टॉल कर दें। एक सेट मैंने आपको दिखा दिया है। अब ये आ चुका है दूसरा सेट। दूसरे सेट में ये इसकी ट्यूब आ चुकी है जो इसकी ग्रीसिंग की किट है और इसके साथ साथ इसका जो नट है, इसकी वॉशर है और इसका जो लॉक है और इसके जो दोनों लॉक हैं बड़े और छोटे बूट के, वो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी हैं। अब ये वाली किट जो हैं ये मतलब इनको प्रेस करने वाला काम स्टार्ट करते हैं और साथ साथ आपको दिखाते जाएंगे। बेसिक इन किट के अंदर ही आवाज़ होती है। अगर वाइब्रेशन आएगी गाड़ी के अंदर तो आपको सीवी जॉइंट जो है वो कम्प्लीटली इसकी जो ड्राइव शाफ्ट है वो चेंज करनी पड़ेगी। दोनों के दोनों सेट मैंने आपको दिखा दी हैं। अब इनकी फिटिंग वाला काम जो है वो सारे का सारा स्टार्ट करते हैं और इसके बाद इनको गाड़ी के अंदर फिट करने वाला काम स्टार्ट करते हैं और आपको साथ साथ हम दिखाते जाएंगे। तो फाइनली हमारे सीवी जॉइंट जो थे वो फिट हो चुके थे। फिट करने के बाद उनको गाड़ी के अंदर हमने इंस्टॉल भी कर दिया है। अब हमने कौन कौन से पार्ट डाले हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसमें दोनों क्लिप हमारे चेंज हुए हैं और इसका जो बूट है वो चेंज हुआ है और इसका जो सीवी जॉइंट है मेन वो हमने चेंज किया है क्योंकि इसके जो पुराने वाले बूट हैं और पुराने वाले जो क्लिप हैं वो इन किट के ऊपर नहीं फिट होते। इसीलिए ये जो किट के साथ पार्ट आते हैं वही आपको लगाने पड़ते हैं। बेसिक कह लें कि इन पार्ट की जो है वो इतनी लाइफ होती नहीं है, मतलब वक्ती तौर के ऊपर आपकी गाड़ी ठीक हो जाती है। लेकिन जो जेन्युइन पार्ट होता है उसकी लाइफ ज़्यादा होती है, चाहे वो रबर पार्ट है चाहे कोई भी पार्ट है। दोनों के दोनों सीवी जॉइंट हमारे फिट हो चुके हैं। फिट करने के बाद गाड़ी को अंदर हमने इसको फिट भी कर दिया है, प्रॉपर टॉर्क भी कर दिया है। आपको मैं व्हील रोटेट करके दिखा भी देता हूँ और बूट वगैरह जो हैं प्रॉपर हमारे लॉक हो चुके हैं। उम्मीद है कि इसके अंदर हमें किसी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। होता क्या है कि इस कंडीशन के अंदर सम टाइम इसके जो बूट्स हैं उनके अंदर से ग्रीसिंग बाहर आना स्टार्ट हो जाती है, इसीलिए प्रॉपर हमने सारी चीज़ों को ओके किया है ताकि हमें फ्यूचर में कभी किसी किस्म की कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। ड्राइव शाफ्ट हमारी ओके हो चुकी हैं, शील्ड वगैरह हमारी लग चुकी है। शील्ड वगैरह लगाने के बाद गाड़ी को लिफ्ट से हमने डाउन किया है। डाउन करने के बाद जो CVT ऑयल हमने ड्रेन किया था वो वापस हमने कम्प्लीटली गियर के अंदर ऐड कर दिया है। गाड़ी हमारी हो चुकी है कम्प्लीटली ओके। ओके करने के बाद इसके जो ड्राइव शाफ्ट थी उनके बोल्ट वगैरह भी टॉर्क हो चुके हैं। इसके जो व्हील थे वो भी दोनों के दोनों हमने टॉर्क करने वाला काम स्टार्ट कर दिया है। गाड़ी हमारी हो चुकी है कंप्लीट। इसके बाद गाड़ी को टेस्ट करके फिर कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। तो काइंडली अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई से नई जो वीडियोस हम अपलोड करें वो टाइमली आपके पास आती रहें। तो गाड़ी हमारी हो चुकी है कम्प्लीटली ओके। थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम। तो CVT जॉइंट चेंज करने वाला जो काम था वो सारे का सारा हमने कंप्लीट किया। पुराने वाले जो CV जॉइंट थे उनको जब हमने गाड़ी में टेस्ट किया तो उनके अंदर फ़िलहाल के टाइम पे हमें कोई भी आवाज़ फील नहीं हो रही थी, जो कि मैंने आपको सुनाई भी है। लेकिन कस्टमर कह रहे थे कि सम टाइम इसके अंदर बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है और सम टाइम बिल्कुल लाइट आवाज़ आती है और कभी कभार इसमें से आवाज़ नहीं आती है। तो कस्टमर ने हमें लोकल वर्कशॉप से, लोकल मतलब मार्केट से वो CV जॉइंट जो थे वो ला के दिए। हमने गाड़ी के अंदर उनको इंस्टॉल करवा दिया है। वो कैसे कैसे किया वो सारी डिटेल आपको हमने साथ साथ शेयर कर दी है। आई होप आज की वीडियो और आज का व्लॉग आप सबको अच्छा लगा होगा। मजीद इस तरह की वीडियोज़ और व्लॉग्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें। साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोज़ और व्लॉग इससे कल अब तक पहुँचते रहें।
मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।